दोस्तों, लोगों का ऐसा मानना है कि ऑस्ट्रिच मुसीबत आने पर या खतरा महसूस होने पर अपने सिर को जमीन में छिपा लेता है, लेकिन आपको बता दें कि ये सच नहीं है। असल में शिकारियों से बचने के लिए ऑस्ट्रिच अपने अंडों को जमीन के अंदर गड्ढे में छिपाते हैं, जिसे देखकर लोगों को ऐसा लगता है कि ये डर के कारण ऐसा कर रहे हैं। फैक्ट नंबर 2, क्या आपको पता है कि थाईलैंड में मगरमच्छ की खेती की जाती है, जिसमें मगरमच्छ के बच्चों को भर भर के मांस खिलाया जाता है और जब ये बड़े हो जाते हैं तो इनका मांस काटकर मार्केट में लाखों रुपए में बेचा जाता है। फैक्ट नंबर 3, ब्लैक मांबा एक ऐसा सांप है जिसका मुंह अंदर से पूरी तरह से काला होता है। फैक्ट नंबर 4, एक गोल्ड फिश की याददाश्त सिर्फ 3 सेकंड की होती है। फैक्ट नंबर 5, सी टर्टल्स एक ऐसा जीव है जिसके बच्चों का मेल या फीमेल होना टेम्परेचर पर निर्भर करता है। वैसे आप मेल है या फीमेल कमेंट करके जरूर बताना।